नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं सुपर स्टार न्यूज और हाले उत्तर प्रदेश कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। हमारे पास एक चाचा मौजूद हैं जो कि कुछ अपना विचार रखेंगे। क्या नाम है चाचा? मिमलेश गुप्ता। कहाँ के रहने वाले हैं? नैनी गांव। नैनी गांव के रहने वाले। हाँ। चाचा, वर्तमान में जिस तरीके से सरकार काम कर रही है, कितना खुश हैं, कितना नाराज हैं? क्या आप सुविधाएं देखते हैं, क्या असुविधाएं देखते हैं? अब देखिए, सुविधा की बात अगर हो तो सारी सुविधाएं कोई भी सरकार नहीं दे पाएगी। नहीं दे पाएगी। हाँ। ठीक है। अब रहा भाई, रोड है, यहाँ गड्ढा है। हाँ। अब नैनी गांव आप चले जाइए, अभी उसी रोड से स्टेशन चौकी हाँ। चले जाइए, बीच में काफ़ी गड्ढा हो गया है। हाँ। कितनी बार गाड़ियाँ वहाँ पलट चुकी है, अच्छा। लेकिन किसी को इसका ध्यान नहीं है। अभी कोई बीजेपी के नेता आए थे हाँ। जन्मदिन मनाने, अच्छा। उनको भी उसी रोड से गए, उनको ये नहीं मालूम कि यहाँ गड्ढा है। तो चाचा ये कह रहे हैं कि जब भी कोई वीआईपी आता है बड़ी बड़ी गाड़ी में निकल लेता है, लेकिन आम जो जनता है, गरीब है, किस तरीके से गली में नालों में दिक्कत है, इसके ऊपर सरकार को ध्यान देना चाहिए। चाचा, कानून व्यवस्था की दृष्टि से जो बड़ी बड़ी लंबी बातें की जा रही है कि ये हो गया है, वो हो गया, किस तरीके से देखते हैं आप? भाई, कानून के बारे में तो हमें जानकारी नहीं है, क्योंकि हमारे पास छोटी सी दुकान है, हम करते हैं सिलाई का काम। सिलाई का काम। हाँ। चाचा, पिछले 2 साल में कोरोना काल में और अब में कितना जीवन में परिवर्तन आ गया है? अरे, सिलाई के मामले में तो अब समझ लीजिए कि पूरा लगन बंद हो गया, शादी विवाह बंद, सिलाई वाले सब बैठे बैठे क्या खाएं, उनके लिए तो समस्या हो गया ना। तो अब समझ लीजिए परेशानी तो है ही है भैया। चाचा, महंगाई के विषय पे क्या कहना चाहेंगे? महंगाई तो खैर भैया कोई नहीं रोक पाएगा। महंगाई जितनी आबादी है, जो जनसंख्या है, महंगाई कोई सरकार नहीं रोक पाएगी। महंगाई तो खैर जो है अपनी जगह है, क्योंकि सरकार पे जो नौकरी में है 50-50 हज़ार रुपया पा रहे हैं, महंगाई उसी रेशियो में रहेगा। आम जनता कमाए ना कमाए, इसकी जिम्मेदारी सरकार की नहीं है। हाँ। चाचा, 5 साल में सिर्फ एक बार नेता और विधायक वोट मांगने आते हैं और उसके बाद जनता को भूल जाते हैं, इस पे क्या कहना चाहेंगे, बताइए? ये तो हमेशा से रहा है भैया। हमेशा से रहा। हाँ। बदलाव होना चाहिए कि नहीं चाचा? ये कोई नहीं बदल पाएगा। नहीं ये बदल तो पाएगा। हाँ, नेता का काम है वोट देना भाई। आम जनता एक दिन वोट देगी, उसके बाद फिर क्या हो रहा क्या नहीं हो रहा, 5 साल उसको झेलना है। अच्छा, इसको हमें आपको ही तो बदलना पड़ेगा। आखिर ये कब तक इस तरीके से चलता रहेगा? अगर ये बदलाव, मान लीजिए कोई वोट मांगने आता है, उससे आप कहते हैं कि आपके घोषणा पत्र में क्या है, किस तरीके का आप विकास करेंगे देश में, ये सवाल कोई नहीं करता है। 200, 400, 500 लेके वोट दे देते हैं। अब देखिए भैया, हमारी उम्र 65 साल की है। 65 साल है। हाँ। आपके बच्चे हैं? हाँ, बच्चे हैं। क्या पढ़ाई लिखाई करते हैं? पढ़ाई करके वो प्राइवेट जाता है, कहीं काम करता है। चाचा, उनका भी भविष्य है ना। अगर भविष्य तो क्या करोगे, नौकरी कहीं है नहीं। चाचा, नौकरी तो है, लेकिन गलत तरीके से। हाँ। प्राइवेट तो आदमी कुछ ना कुछ करेगा ही ना। नहीं चाचा, बिना पढ़े लिखे लोग सांसद विधायक बन जा रहे हैं, और आम जो मेहनत करने वाले लोग हैं, वो किस तरीके से अपने जीवन यापन के लिए, आम घर चलाने के लिए भी पैसा का व्यवस्था नहीं हो पा रहा है। दिक्कतें हैं कि नहीं? अच्छा, जो सांसद विधायक बन रहे हो, केवल सांसद विधायक के लड़के लोग बन रहे हैं। एकदम बन रहे हैं। हाँ। अब मुलायम सिंह को देखिए, हाँ चाचा। अपने बेटा को मुख्यमंत्री बना दिया। बिल्कुल चाचा। आम जनता के पास हिम्मत है कुछ करने का? नहीं चाचा। वो बेचारा एक नौकरी के लिए उसी विधायक के पास जाता है। चाचा का कहना है कि जितने भी राजनीतिक दल हैं अपने परिवार को नौकरी देते हैं या पद देते हैं, और आम जनता जो लोकतंत्र की खूबसूरती है उसके रूप से कहीं भी चुनाव नहीं हो रहा है। कुछ नहीं है। आम जनता उसी तरह भोग रही है, उसको भोगना है। मतलब ये समाप्त नहीं हो पाएगा। नहीं हो पाएगा। हाँ, चाहे कोई भी सरकार आ जाए। अच्छा। हाँ, समाप्त तो करना पड़ेगा। देख रहे हैं ना। समाप्त करने के लिए ही हम लोग निकले हैं। चाचा, सुपर स्टार न्यूज़ में बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अपना समय देने के लिए आपका बहुत कुछ कहना चाहेंगे? क्या नहीं देख तो रहे, हम तो बताया नहीं कि 65 साल से देखते चले आ रहे हैं। कांग्रेस रही है, उसके बाद विधायक मायावती आई, लोग जनता ने बड़ी उम्मीद की थी। मायावती ने क्या किया सिवाय वही मूर्ति बनवाने का? अगर वही मूर्ति का पैसा कोई कारखाने में लगवा देता तो कम से कम 10,000 वर्कर उससे अपना जीवन यापन। अच्छा, मूर्ति तो और भी बहुत जगह बनी है, पता है कि नहीं आपको? अब जो भाई मालूम जानकारी में है, लखनऊ में मायावती मूर्ति बनवाए है कि करोड़ रुपए के हाथी लगवाए है। उस हाथी से किसको फ़ायदा है? नहीं, सही बात है आपका चाचा। जो भी विचार है उसका स्वागत है। हम अपने चैनल के माध्यम से इस आवाज़ को उठाएंगे। एक बार पुनः आप सभी का धन्यवाद।
कुछ कहना हाँ तो और क्या, वही तो बात बोल रहे हैं ना।